camera page for the latecomers who joined just now. So this is what accounting equation you have to keep in your mind. From these three items, he will be giving you two items, and the third item you will be calculating as the missing value. This can be asked in MCQ. This can be asked in one mark question. So we have certain questions related to it in your back exercise. Let's see. मेरे को लगता है 18 क्वेश्चन तक हमारे स्टेटमेंट वाइज वाले क्वेश्चन थे आप ओके दिस जीएसटी 19th एंड 20th यू विल नॉट डू 18th तक आपको अकाउंटिंग इक्वेशन का करना भाई राइट सो आई एम पिकिंग 19th और 20th को क्रॉस कर दीजिए क्योंकि जीएसटी का टॉपिक अभी किया ही नहीं हम लोगों ने हाउ वी कैन प्रोसीड विद जीएसटी दिस इज 21st क्वेश्चन फ्रॉम द बैक एक्सरसाइज दिस इज बैक एक्सरसाइज क्वेश्चंस आई एम डूइंग Right, and the page number of the new addition is 5.3.3.51. Right, so we have in that question capital given. Yes, capital directly I will be putting over here. Then I have to tell you revenue earned. Yes, very good point he has given. Revenue earned. Let me tell you why he is giving this point. So revenue earned का मतलब है income earned during the year, right? So that he is giving you 75,000. आपको matching concept में बताया है किसी भी साल का profit calculate करने के लिए you need to deduct your expenses from the revenue. So he is giving me the revenue in the equation 75,000 और उसी साल के उसमें खर्चे दे रखे हैं. खर्चों को हम बोलते हैं expenses. So he is giving you the expenses of that period only. That is 20,000. तो ये तो एक नॉन कॉमर्स बंदा भी बता सकता है कि व्हेन वी डिडक्ट द एक्सपेंसेस फ्रॉम द इनकम अर्नड वी विल बी हैविंग प्रॉफिट इफ द एक्सपेंसेस आर लेस बट इफ रिवर्स हैपेंड इफ द एक्सपेंसेस आर ग्रेटर देन योर रेवेन्यू अर्नड देन यू विल बी एट लॉस बट बाय चांस हियर बाय वी आर अर्निंग प्रॉफिट सो आई कैलकुलेटेड प्रॉफिट 55,000 ये मैंने ऐसे ही कैलकुलेट करके रखा देखते हैं इसका यूज कहां पे होगा देन ही इज टेलिंग यू वैल्यू ऑफ Stock unsold, value of stock unsold, ठीक है? That is our asset. Unsold का मतलब क्या है? उसने हमें closing stock दे रखा है. चलो देखते हैं. Closing stock ऐसे ही दे रखा है. That is 20,000. अब मैं मेरे माइंड में आ रहा है क्या ये मैं equation use कर सकती हूँ? Yes, I can use. Because in the equation, I don't have the assets directly given. I have just given a part of the asset, which he calls closing stock. See the board. Closing stock he himself is giving, but he is not giving me the grand total of assets. So I will be applying this formula, right? ये formula कैसे apply होगा? Assets को A ही रहने दीजिए. Liabilities की reference में he is giving me creditors. So only one liability he is giving. 30,000 मैंने यहाँ पे put कर दिया. Now what is the result of my capital? You know students, एक बात याद रखिएगा, जो capital हमें question में दे रखी है, that is opening. राइट उस ओपनिंग कैपिटल में आपको पहले दिन से सिखाया है प्रॉफिट है तो ऐड करना है लॉस है तो माइनस करना है सो हियर बाय आई हैव प्रॉफिट 55,000 उस कैपिटल में ऐड करिए तो कैपिटल आपकी बन गई साल के एंड में 95,000 सो एसेट्स आई एम गेटिंग ये माइनस का साइन उधर जाके प्लस हो जाएगा सो योर आंसर ऑफ एसेट इज 1,25,000 इस चीज का कोई लेना देना नहीं है इट मीन्स की 1,25,000 के टोटल एसेट्स है जिसमें 20,000 का स्टॉक है 20,000 का स्टॉक छोड़ दें तो 1,05,000 के बाकी एसेट्स दिस इज ओनली टू कंफ्यूज यू बिकॉज ही इज नॉट आस्किंग द वैल्यू ऑफ स्टॉक हियर ही इज नॉट आस्किंग द वैल्यू ऑफ अदर एसेट्स हैड ही बीन आस्किंग द वैल्यू ऑफ अदर एसेट्स देन यू विल बी डिडक्टिंग द स्टॉक फ्रॉम दिस 125 देन द अदर एसेट्स विल बी 1,05,000 सो एग्जामिनर मे चेंज द स्टेटमेंट हियर लाइक यहाँ पे आपसे पूछा है कैलकुलेट द टोटल एसेट्स एग्जामिनर मे आस्क यू कैलकुलेट The value of other assets, yeah, value of assets other than stock. So total assets are 1,25,000. उसमें से stock की value minus कर दीजिए. You will be having your other assets 1,05,000. So this was your 21st question. Now read 22nd question, everyone. Yes, everyone read 22nd question. Yes, he gave you the answer same way. He wrote in your answer key assets 1,25,000 including stock. ठीक है स्टॉक को इसके बीच में ऐड मत करने बैठना दीस एसेट्स कंप्राइजेस द ओवरऑल एसेट्स व्हिच अ फर्म व्हिच अ बिजनेस हाउस पोजेसेस सो लेट मी रीड योर 22nd क्वेश्चन 22nd क्वेश्चन में देखिए प्रभा सेनापति
is the name of the entrepreneur. So what he possessed in his business, let's see that. This is 22nd question I'm doing. Question number 22nd. Right? Let's begin that. Prabhat Senapati has the following assets and liabilities. Once again, I will be applying my formula. Assets minus liabilities is equal to CAP, which we call capital. Let me read what he is asking from us to calculate. Assets in his capital. ठीक है जी. Assets की value put करते हैं, liabilities minus कर देते हैं, हमारे पास capital आ जाएगी. So let me tell you here, he is giving me detailing of assets. So cash is my asset. I will be getting the total of all the assets. Bank balance is my asset. Working notes में मैं bank balance लिख रही हूँ. Cash में add कर रही हूँ. Creditors are my liability. वो तो liability में लिखेंगे 2200. Plant and machinery. I'm writing in my working notes P&M means plant and machinery. That is 8000. Then I have building in the equation. That is 20000. Then I have furniture. Furniture is also asset. That is 2400. Then I have BR in the equation, 5500. Then BP is your liability. It means the liabilities full milake do nahi hai. One was creditors 2200 and the BP is 2350. So overall question depends upon your subtraction and addition. And you should be familiar about the terms, right? 05. This is again 5 4 5 550 is your liabilities. Let me tell you, assets 0. This is what 5 9 9 or 12 21 2 carry, right? This is 8 16 18 23 2 43,150 में से डिडक्ट करिए 4 550 will be equal to your cap. चलिए माइनस करें 4 3 1 5 0 4 5 5 0 0 0. This is what 11 6. This is 2 12 बन गया 8 38,600 as your capital. Any doubt to anyone? Very easy. सिर्फ आपको से identification सिखाई है कि how to identify the different assets and liabilities from the group of assets and liabilities when he is giving you combined. His answer is 40,550. And our answer is 38,600. मैंने कुछ मिस तो नहीं किया? Let's check the total once again. Bank balance is okay. Debtors I missed, yes. Debtors मैंने लिए ही नहीं. Debtors add करके देखे. और भी कुछ मिस तो नहीं हुआ? Let's see. Debtors add करेंगे. Creditors done है. Plant and machinery was 8,000. Building done. Furniture 2400. PRB गलत लिखा मैंने. That is 5650. अगर given value जैसे मैंने लिखी है उससे यही आंसर आएगा. So 150 और add करेंगे. 0. This is 5 14 15. बिल्कुल ठीक. So he is right in his book. 40,550. Two items I missed. One item I misread and the second item debtors I haven't written. ठीक है. So you are there. You have opened the book. Nobody told me कि मैम आपने debtors लिखे हैं. Right. So matching with the book. This is 22nd question from your back exercise. Any doubt to anyone, you may raise your hand. You can send me your query in my chat box, right? Proceed to the next. 23rd pe aaiye. Come to 23rd question. Once again, I will be applying the same formula. A minus L is equal to C, whereby A is equal to assets and L is equal to liabilities and C is equal to the capital of the entrepreneur. Right, that is the owner, that is the proprietor of my business house. Come to 23rd. This time the name of the proprietor is Rahman. What he has asked, yes, closing capital. Students, what is the meaning of closing capital? Closing capital means profit or loss usme adjust karu. Theek hai, to agar loss hoga to main minus kar dungi, agar profit hoga to main add kar dungi. To hamare paas question mein assets and liabilities है. Opening capital उसने 3 लाख दे रखी है. So I will be calculating the closing capital. साल के end की मेरे पास assets है 4.5 लाख. Liabilities है 80,000. So my closing capital in front of me is 37. अब ध्यान से सुनना. अब यहाँ पे वो profit भी पूछ सकता था. Opening capital किसी बंदे की 3 लाख हो,
और एंड में बढ़ के वो कैपिटल 370 हो जाए, दिस इज 70,000 है ना। ओपनिंग कैपिटल क्वेश्चन में गिवन है 3 लाख और एंड में उसकी कैपिटल 370 हो जाए, इट इज क्वाइट ऑब्वियस 70,000 प्रॉफिट होगा। मान लो स्टार्टिंग कैपिटल 3 लाख हो और एंड में 270 आंसर आता, तो 30,000 लॉस हुआ बिकॉज लॉसेस के कारण मेरी कैपिटल क्या हो गई होगी, माइनस। लेकिन यहाँ पे उसने हमें प्रॉफिट वाला केस ही बताया। हाँ पूछा प्रॉफिट भी, प्रॉफिट कितना है, कहता है 70,000। ठीक है तो चेक करिए आंसर, यस मैचिंग विद द बुक। क्लोजिंग कैपिटल विल कम टू यू 370, ये तो मैंने ओवरराइड करके आपको लॉस का केस बताया। अदरवाइज कैपिटल ओरिजिनली कम्स टू अस 370। वेरी इजी टू अप्लाई द फॉर्मूला। एज द ओपनिंग कैपिटल इज लेस एंड द क्लोजिंग कैपिटल इज मोर, व्हाई द क्लोजिंग कैपिटल इंक्रीज्ड बाय 70,000? इट हैपेंस ओनली ड्यू टू द प्रॉफिट अर्नड ड्यूरिंग द ईयर, राइट? सो प्रॉफिट वी कैलकुलेटेड बाय टेकिंग द डिफरेंस ऑफ योर ओपनिंग एंड क्लोजिंग कैपिटल। इट मींस कि प्रॉफिट अर्नड का एक फॉर्मूला बना लेते हैं, प्रॉफिट अर्न्ड इज इक्वल टू क्लोजिंग कैपिटल, लिख लीजिए अपने बुक के ऊपर ही लिख लीजिए, चाहे क्लोजिंग कैपिटल माइनस ओपनिंग कैपिटल। तो क्लोजिंग कैपिटल में से जब हम ओपनिंग कैपिटल माइनस कर देते हैं तो हमारा प्रॉफिट अर्न्ड होता है। लॉस कब होगा? व्हेन रिवर्स विल हैपन, व्हेन आवर ओपनिंग कैपिटल विल बी ग्रेटर देन योर क्लोजिंग कैपिटल। लेट्स प्रोसीड टू द नेक्स्ट 24th क्वेश्चन पे आइए। लेट्स सी 24th क्वेश्चन फ्रॉम योर एक एक्सरसाइज ऑन द सेम पेज। So such questions he may ask in MCQ, he may ask even in 3 marks, right? Let's see. This time Praveen started business on 1st April. So his opening capital is being given. This can be he or she both, क्योंकि common name रहता है boys or girls का. Right, Praveen. This is 5 lakh. Yes, and a loan of 1 lakh from LIC Housing Finance. Loan is our liability, right? Liabilities are being given to you. आपने loan लिया 1 lakh का. उसके assets क्या हैं? 6 lakh. And loan pending is 70,000. आपसे पूछा क्या है? He introduced further capital 60,000. And he has withdrawn 40,000 for personal use. Find out his capital. Opening capital 5 lakh दे रखी है और profit or loss during the year भी निकालो। चलो कोई बात नहीं, पहले A minus L is equal to C का formula लगाती हूँ, is equal to C, right? So assets मेरे को साल के end के दे रखे हैं। हाँ, total assets are 6 lakh. बेटे जो starting वाला 1 lakh loan है ना, वो beginning में है। मैंने ये जो फॉर्मूला लगाना होता है अकाउंटिंग इक्वेशन का, आई ऑलवेज अप्लाई एट द एंड। व्हाई? बिकॉज़ आई नीड टू कैलकुलेट द क्लोजिंग कैपिटल। जो 1 लाख का लोन है, बाद में कहता है 70,000 अभी भी पेंडिंग है, मींस 30,000 पे कर दिया। सो व्हेन आई अप्लाई दिस इक्वेशन, आई अप्लाई दिस फॉर्मूला, आई विल बी टेकिंग द लोन 70,000 नॉट 1 लाख। एट द टाइम माई एसेट्स वर 6 लाख, दीज आर द ओपनिंग बैलेंसेस भाई। 6 लाख एसेट्स थे और एक ही लाइबिलिटी है 70,000। You calculated your capital 5 lakh and 30,000, right? फिर वो क्या कहता है? 5 lakh 30,000. Opening capital कितनी है? Opening capital कितनी है भाई? 5 lakh. और end में capital कितनी हो गई? 5 lakh and 30,000. फिर additional capital introduce हम लोग add करते हैं और drawings हम लोग क्या करते हैं capital में से minus. So let's proceed to the next. पहले 5,30 आपकी closing capital आई, अब How I will be adjusting my capital? इसमें क्या करेंगे? Additional capital add करो, that is 40,000. आपका total बन गया 570. इसमें से drawings क्या करो? Minus करो. And drawings are, this is 60 भाई. 590 and drawings are 40. Right? तो drawings minus करने के बाद 550. आपसे पूछा क्या था? उसकी कैपिटल पता करो, फिर ड्रॉइंग्स का इसने कुछ भी नहीं किया। एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस, 60,000 मैंने ऐड किया, 590 बना, ड्रॉइंग्स मैंने माइनस करी 40,000, ठीक है, तो मेरा 550 बना। इस हिसाब से हमारा प्रॉफिट आएगा 50,000। बट व्हाट ही डिड इन योर बुक, ही कैलकुलेटेड प्रॉफिट 10,000। हाउ कम? 530 तक ओके है,
530 is closing capital profit, 10,000 कैसे आ रहा है? Is wrong here. I will tell you. इसने क्या किया ओपनिंग कैपिटल में एडिशनल कैपिटल ऐड करी 560 और ड्राइंग से इसने क्या करी माइनस करी 520. अब देखो जरा क्लोजिंग कैपिटल में कोई हेर फेर नहीं करेंगे. कैपिटल होनी चाहिए थी 520 क्योंकि एडिशनल कैपिटल अगर आप ऐड करो ओपनिंग में और ड्रॉइंग्स अगर आप माइनस करो ओपनिंग में तो कैपिटल होनी चाहिए थी 520 लेकिन हमारी क्लोजिंग कैपिटल कितनी आई गई 530. ठीक है फॉर्मूला लगा के 530 आ रही है लेकिन ओरिजिनली जब मैं फिजिकली देखती हूँ तो मेरी कैपिटल 520 बन रही राइट. वही एडिशनल कैपिटल ऐड कर दो और ड्रॉइंग्स माइनस कर दो सो देयर इज अ डिफरेंस ऑफ 10,000 दैट 10,000 इन्फ्लुएंसमेंट इज ड्यू टू प्रॉफिट. सो हियर बाय वन न्यू थिंग वी लर्न क्लोजिंग कैपिटल का वही फॉर्मूला रहा लेकिन जो एडिशनल और ड्रॉइंग्स वो देता है वो ओपनिंग कैपिटल में एडजस्ट करनी है. तो यहाँ पे प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या हुआ 530,000 माइनस व्हाट 520,000. ओपनिंग फॉर्मूला वही रहा क्लोजिंग माइनस ओपनिंग लेकिन ओपनिंग में भी कुछ एडजस्टमेंट हो गई दैट इज व्हाट वी कॉल एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस एंड विथड्रॉल ऑफ द कैपिटल. सो एवरी क्वेश्चन वॉज डिफरेंट ही जस्ट पुट द डिफरेंट पॉइंट इन एवरी क्वेश्चन राइट. सो दीज क्वेश्चन ऑल्सो यू विल बी प्रिपेयरिंग फॉर योर एग्जाम राइट. उसके बाद आई टोल्ड यू आई विल बी डिस्कसिंग द रूल्स ऑफ डेबिट एंड क्रेडिट. सो फॉर दैट आई हैव क्वेश्चन नंबर 25th. सी क्वेश्चन नंबर 25th. मेंशन द साइड एंड द नेचर ऑफ अकाउंट व्हिच शोज द इंक्रीज इन द फॉलोइंग अकाउंट्स. यस क्वेश्चन में पूछा क्या है कहता मैंने जैसे सैलरीज आउटस्टैंडिंग आपको दिया सैलरीज आउटस्टैंडिंग पहले तो ये लायबिलिटी कहता इस अकाउंट में अगर इंक्रीज होता है तो हम इसे क्या करें. सो जब कभी भी पहले तो रूल सुनिए जब कभी भी लायबिलिटीज इंक्रीज होती है हम उन्हें क्रेडिट करते हैं. दिस इज अ रूल. जब कभी भी एसेट्स इंक्रीज होते हैं हम उन्हें डेबिट करते. अब रिवर्स देखो अपवर्ड एरो मींस इंक्रीज. ठीक है जब लायबिलिटीज डिक्रीज होंगी तो हम उन्हें डेबिट करेंगे राइट. और जब कभी भी एसेट्स हम पुराने अपने बेचेंगे और वो कम होंगे तो हम उन्हें क्रेडिट करेंगे. दोनों का आपस में रिवर्स रिलेशन. ठीक है इसी तरह से इनकम. इनकम का करवाया हुआ नॉमिनल अकाउंट का रूल. ये भी रियल अकाउंट ही लगा है. डेबिट व्हाट कम्स इन. जब एसेट आता था तो हम उसे डेबिट करते थे. जब एसेट आप बेचोगे पुराना तो आप उसे क्रेडिट करोगे. एसेट की बिल्कुल रिवर्स. लायबिलिटीज का हमेशा क्रेडिट बैलेंस होता है. अब इनकम्स का देखो. इनकम्स अगर बढ़ती है तो क्रेडिट हो. एक्सपेंसेस अगर बढ़ते हैं तो डेबिट हो. ये आपने कुछ फंडामेंटल्स पॉइंट याद रखने. ठीक है अब हम स्टार्ट करते हैं सैलरीज आउटस्टैंडिंग से. सैलरी आउटस्टैंडिंग का बढ़ना मीन्स इसे क्रेडिट करो. ये क्रेडिट में आए. सैलरी आउटस्टैंडिंग का बढ़ना क्रेडिट होगा. सैलरीज का बढ़ना सैलरी तो मेरा एक्सपेंस है. एक्सपेंस का बढ़ना डेबिट होगा. पहले का आंसर क्रेडिट है दूसरे का आंसर डेबिट है राइट. लेट मी चेक उसी वे से उसने हम लोगों से आंसर पूछे. 25th question he has not solved. Okay, that only we will discuss. 25th का आंसर नहीं दिया पीछे. Then सुनंदा proprietor. Proprietor सुनना एक बार. जो मैं बाहर वाले लोगों से पैसा लेती हूँ मेरी लाइबिलिटी है. एक्सटर्नल लाइबिलिटीज बोलते हैं उसे अकाउंट. जो मेरा प्रोप्राइटर पैसा लगाएगा बिजनेस में वो मेरी इंटरनल लाइबिलिटी है. बाय फॉलोइंग सेपरेट एंट्री कॉन्सेप्ट. ये मेरा बिजनेसमैन और ये मेरा बिजनेस दोनों अलग अलग. ठीक है सो सुनंदा प्रोप्राइटर है. इसके अकाउंट में अगर इंक्रीज होगा तो हम क्रेडिट करेंगे बीइंग ट्रीटेड एज इंटरनल लाइबिलिटी ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. सो प्रोप्राइटर का अकाउंट अगर बढ़ता है तो क्रेडिट होगा अगर कम होता है तो डेबिट होगा. इसने सारा बढ़ने का पूछा. If any of the asset is being increased, so debit hona hai. Any of the liability is increased, so credit hona hai. Any of the income is increased, so credit hona hai. Any of the expenses increased, so debit hona hai. Debit all expenses, credit all incomes and gains. ठीक है, debit all comes in. Liability कैसे learn करना हो? Liability अगर asset का बढ़ना debit होता है, तो obvious है liability उसका opposite है, उसका बढ़ना credit हो. Rent received, who will tell? Rent received is income. Income का बढ़ना credit hona hai. So rent received credit होगा. bank account is my asset. Asset का बढ़ना debit होगा, right?
बिल्डिंग इज माई एसेट, एसेट का बढ़ना डेबिट होगा. डेटर्स इज माई एसेट, माई करंट एसेट, डेटर का बढ़ना एसेट है तो डेबिट होगा. मोटर व्हीकल इज माई एसेट, एसेट का बढ़ना डेबिट होगा. Rent prepaid means prepaid expenses, and prepaid expenses are always my current assets. You know, current assets are my assets. So asset ka badhna rent prepaid bhi debit hoga. Sales is my income, income ka badhna credit hota hai. So I discuss with the help of examples. Ab decrease pooch raha hai. 26th pe kiya, usme decrease pooch raha hai. Agar following items decrease hongi, to hum unka kya kya karenge? Liabilities ka decrease hona kya hoga? Debit. एसेट का डिक्रीज होना क्या होगा? क्रेडिट. क्योंकि अगर बढ़ना एसेट का डेबिट होता है तो कम होना उसका क्रेडिट होगा. सो लेट मी स्टार्ट विद कैश. कैश इज माय एसेट, कैश में डिक्रीज क्रेडिट होगा, राइट? पहला क्रेडिट होगा. इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट इज माय एसेट, एसेट का डिक्रीज होना फिर से क्रेडिट होगा. इन्वेस्टमेंट मीन्स आपने कहीं कोई प्लॉट में इन्वेस्ट किया है, आपने बैंक में कोई शेयर्स वगैरह खरीदे हैं, किसी बाहर वाली कंपनी के शेयर्स खरीदे हैं, सो दैट इन्वेस्टमेंट इट कम्स डाउन दैट इज बीइंग क्रेडिटेड. कम टू नेक्स्ट, कमीशन. अब कमीशन दो तरह की है भाई. कमीशन अकाउंट आई विल बी अज्यूमिंग इट एज एक्सपेंस, ठीक है? अगर मैं इसे एक्सपेंस मानती हूँ, एक्सपेंस वैसे कभी कम नहीं होते, तो लेट अस अज्यूम इट एज इनकम. इनकम का कम होना क्या होगा? डेबिट. कमीशन का कम होना क्या होगा? डेबिट, राइट? दोनों तरह से ट्रीट कर सकते हैं. कमीशन रिसीव्ड इन एडवांस दैट इज योर लायबिलिटी. लायबिलिटी का कम होना क्या होता है? डेबिट. अगले का भी डेबिट होगा. फर्नीचर नो, परचेसेस अकाउंट. परचेसेस अकाउंट का कम होना, परचेसेस पैसे मेरा एक्सपेंस है, एक्सपेंस का कम होना क्रेडिट होता है. युवराज सिंह प्रोप्राइटर, अभी सिखाया प्रोप्राइटर का अकाउंट अगर बढ़ता है तो क्रेडिट होगा, अगर कम होता है तो डेबिट होगा. बिकॉज आर प्रोप्राइटर इज ऑल्सो आर लाइबिलिटी, बट आई विल बी कॉलिंग इट एज इंटरनल लाइबिलिटी, राइट? उसका कम होना क्रेडिट होगा. क्रेडिटर्स मीन्स आपने पेमेंट कर दी होगी अपने सप्लायर्स को, जिनसे आपने उधार पे सामान खरीदा, तो उनका कम होना डेबिट होगा. इंटरेस्ट पेएबल, इसका कम होना डेबिट होगा, क्योंकि लाइबिलिटी है, स्टिल यू आर सपोज टू पे इंटरेस्ट, इंटरेस्ट इज स्टिल पेएबल, राइट? Freight is my expense. Freight का मतलब किराया, रास्ते का भाड़ा. सामान जा रहा होगा ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू, तो आपने रास्ते का फ्रेट दिया, उसका कम होना क्रेडिट होगा. एक्सपेंस का कम होना हमेशा क्रेडिट होता है. रेंट accrued बट नॉट रिसीव, आपने अपनी कोई प्रॉपर्टी, कोई लैंड, कोई शोरूम किराए पे दे रखा है, तो आपको अभी तक उसका रेंट नहीं मिला, मीन्स वो कम हो रहा है. रेंट accrued कम हो रहा है, मीन्स मिल गया है रेंट, ठीक है? जो पहले नहीं मिला था आपको मिल गया है. रेंट accrued इज योर एसेट, एसेट का कम होना डेबिट, सॉरी एसेट का कम होना क्रेडिट. सो यू हैव टू आइडेंटिफाई द थिंग्स, यू हैव टू कंसीडर इन योर माइंड, देन यू हैव टू डिसाइड कि कौन सा रूल लग रहा है, देन अकॉर्डिंगली यू विल बी डिसाइडिंग. तो इसमें से वन या टू मार्क्स का आ सकता है. लाइक इंटरेस्ट accrued अगर डिक्रीज हो तो उसको क्या करेंगे? डेबिट और क्रेडिट. इंटरेस्ट पेएबल अगर डिक्रीज या इंक्रीज हो तो उसे डेबिट करेंगे कि क्रेडिट करेंगे. सो दिस इज द वे, राइट? एनालाइज द फॉलोइंग 27 देखो. एनालाइज द फॉलोइंग ट्रांजैक्शंस यूजिंग द रूल्स ऑफ डेबिट एंड क्रेडिट अंडर द मॉडर्न क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट्स. मैंने आपको मॉडर्न और ट्रेडिशनल नहीं करवाया, यू लीव इट. आपको एक ही अप्रोच करवाई है, दैट ओनली यू हैव टू कीप इन माइंड. यस, नेक्स्ट we have to see. मैं सिर्फ वहां पे डेबिट और क्रेडिट करवाऊंगी, मैं अकाउंट नहीं बनवाऊंगी, क्योंकि अकाउंट बनाना हमारा नेक्स्ट टू नेक्स्ट टॉपिक है, नेक्स्ट टू नेक्स्ट चैप्टर है, तो इस चैप्टर में हम लोग नहीं डिस्कस कर सकते. जब हम फर्नीचर खरीदेंगे तो क्या होगा भाई? नया फर्नीचर आया तो वो क्या होगा? डेबिट. नए फर्नीचर का आना फर्नीचर डेबिट होगा, कैश क्रेडिट होगा, ठीक है? बस आपने एनालिसिस करना है. कॉस्ट ऑफ फर्नीचर सोल्ड, आप फर्नीचर बेचा, ये फर्नीचर आया तो डेबिट करो. आपने पुराना फर्नीचर बेचा, मीन्स फर्नीचर गया कम हुआ, तो क्रेडिट करो. फिर आपने फर्नीचर नया खरीदा, उधार पे खरीदो चाहे कैश में खरीदो, होगा तो वो डेबिट ही. फिर से फर्नीचर का खरीदना डेबिट होगा. पुराना फर्नीचर डिस्कार्ड हो गया और हमने बेच दिया, फिर से वो क्रेडिट होगा.
फर्नीचर के ऊपर डेप्रिसिएशन लगने से भी फर्नीचर क्या होता है कम, फर्नीचर का डेप्रिसिएशन जब लगता है तो भी फर्नीचर क्रेडिट होता है। लेजर अकाउंट नहीं बना सकते, आंसर नहीं कैलकुलेट कर सकते जब तक हम नेक्स्ट टू नेक्स्ट चैप्टर क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट का नहीं करते, तब तक लेजर अकाउंट मैं यहाँ पे नहीं सिखाऊ, ठीक है। सो फ्रॉम मंडे ऑनवर्ड वी विल बी पिकिंग आवर नेक्स्ट चैप्टर, आपने यहीं तक करना है, 28th तक ही करना है, उसमें से भी 27th वाला सेशन नहीं करना, ठीक है। उसके बाद 29th एंड 30th वी विल डू व्हेन वी विल डू आवर लेजर चैप्टर, ठीक। तो दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन इसमें से छोड़ रहे हैं। नेक्स्ट प्रिपरेशन ऑफ वाउचर इज नॉट द पार्ट ऑफ योर सिलेबस, सो दैट ऑल्सो यू कैन लीव, ठीक है। मिसिंग वैल्यू आपकी अपनी प्रैक्टिस के लिए, दैट यू कैन सी। सो आज के लेक्चर में अगर किसी को कोई डाउट कोई कंफ्यूजन है यू मे आस्क।